हेलो दोस्तों, आज मैं बताने वाला था तो सिस्का का पावर बैंक मैंने आज ही लिया हूँ। तो गैस इसको अनबॉक्सिंग कर लिया हूँ। तो गैस देख सकते हैं सिस्का का पावर बैंक कितना बेहतर है, कंफर्टेबल भी कहीं भी ले जा सकते हैं। तो गैस वीडियो थोड़ी सी भी अच्छा लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। और इसका प्राइस आसपास में मिल जाएगा आपको दोस्तों 800 850 के आसपास में। ऐसे टाइप सी चार्जर भी मिल जाता है, ठीक है। और 1 साल गारंटी भी है दोस्तों। तो काफ़ी अच्छे है, 10,000 mAh का बैटरी है, ठीक है। तो गैस सब्सक्राइब कर दीजिए।